ये अगर तार आ रहा है अंदर एक से। मिनट एक मिनट सर, ये अगर इसके साथ मिल जाए, ये अब देखो अब ये नहीं आ रहा है, इसका मतलब है ये सही है, ये लाइन सही। सही है। अगर अब ये अभी इसके साथ मिला हुआ था, अभी इसके साथ मिला, ये देखो ये बंद। सही है। अगर खुदा ना खास्ता ये अगर इसके लाइन में कोई मतलब ये मसला मसला तो या बस तो ये फिर दोनों में आवाज़ देगा। सही। फिर आप समझो ये था कॉमन इसका मतलब ये मिला हुआ था मिला आपस हुआ है, में। ख़राब है। आज के सबक में तो हमें ये मिला, उसके ऑटोमेटिक बाद कैसे सर चेंज करना है वो भी तो हैं? ऑटोमेटिक। हाँ, ऑटोमेटिक की कौन सी तार आ रही है? ऑटोमेटिक की तो यही वायरिंग तो यहाँ पे हुई है, ठीक है, वायरिंग वो यहाँ इसमें पे से हुई तार है। कौन सी, इन दोनों में से ऑटोमेटिक वाली तार कौन सी है? ऑटोमेटिक वाली तार ये ब्राउन वाला, हाँ ब्राउन है सर। कॉमन में जो लगी हुई होगी ओवरलोड की, वो ऑटोमेटिक की तरफ से आ रही है। हमारा ऑटोमेटिक सही। कॉमन में जो सर लगी हुई, ये आप पर डिपेंड करता है। हाँ, आप ये बना कॉमन दो, में वो बना दो। ये आप कॉमन में लगाना है या वो कॉमन में लगाना है। इधर ये अब लगा जब दो, उधर कॉमन लगा लग गया दो, कोई लग गया तो ये आप समझो कि ये आ गया उधर सही से, है, ठीक है। सही। उधर ये उधर लगा दो या उधर लगा दो, कोई मसला नहीं है। उसके बाद काम आ जाता है कंप्रेसर का, मतलब कि हम लोगों ने ये चेक करना होता है कि लीकेज कूलिंग कहाँ करते से हैं, होता नहीं करते है या नहीं होता है। हमारे जो दूसरा सवाल था आज का कि कूलिंग कम कर रहा है, तो सबसे पहले आपने क्या करना है, यहाँ पे हम लोगों ने अपना इधर तो एक तो वाजे जहाँ पे जोड़ो, ठीक है, जहाँ पे जोड़ो आपने चेक करना है। जहाँ पे जोड़ नहीं वो हिडन होता है, आपने फिर सर्फ वाला पानी से चेक करना है। जिधर भी आपको लाइन नज़र आ रहा है, ठीक है, वहाँ पे चेक कर लो। फिर भी नज़र नहीं आ रहा था, मतलब अगर अंदर था, तो सबसे पहले अगर आपने अंदर वाला ऐसा चेक करना होता है, तो फिर आपने ये वाला निकालना है, ठीक है, सेक्शन। सेक्शन Discharge। ये डिस्चार्ज है बेटा, ये डिस्चार्ज है, ये सेक्शन है। सेक्शन हमेशा मोटा होता है, डिस्चार्ज हमेशा